इंडिया में मल्टीपल रैकेट्स बस्ट करे गए हैं जहां पर फेक प्रोटीन्स को पकड़ा गया। इससे और कुछ प्रूफ हो ना हो, पर एक चीज जरूर प्रूफ होती है कि कितने डंब हैं हमारे इन्फ्लुएंसर्स जिन्हें रिसर्च को पढ़नी है नहीं, बस वीडियो बनाना है। धीरे धीरे सारे प्रोटीन ब्रांड्स से भरोसा उठता जा रहा है। और ब्रो आज तो लेग्स मार के मजा आ गया यार। हाँ सही है, बट यार प्रोटीन पाउडर किधर है? क्यों, इसके बिना बॉडी नहीं बनेगी? तेरे को पता नहीं है क्या, प्रोटीन पाउडर्स आर वेरी हार्मफुल, पूरा इंटरनेट बोल रहा है। अब तो ICMR ने भी डिक्लेयर कर दिया है। क्या बकवास कर रहा है यार, ये देख ये सब कुछ होता होता नहीं है। मतलब ये जो लोग वो इतना रिसर्च कर रहे हैं वो सब झूठ है। हाँ तो अभी तुमने देखा नहीं कितना न्यूज में आ रहा था, ये खाली प्रोटीन पाउडर फेक है, तू ही जिम कर। अब तक तो हमारी मम्मियां और दादियां ही प्रोटीन पाउडर को जहर मानती थी, अब तो इंडिया के लीडिंग न्यूट्रिशन बॉडी ICMR ने भी यही मान लिया। बट इस बात से एंड प्रोटीन सप्लीमेंट से आपको कितना डरना चाहिए इस पे बात करते हैं। आई नो दैट इट्स नॉट समथिंग दैट लुक्स लाइक योर रेगुलर फूड और समथिंग दैट इज फाउंड इन योर किचन व्हाइल ग्रोइंग अप। सो आई टोटली अंडरस्टैंड जब आप ये अज्यूम करते हो कि इसमें न जाने क्या क्या केमिकल्स मिला दिए होंगे। हम सोचते हैं कि दे आर मेड इन ईविल लैबोरेटरीज वेयर दे मिक्स हार्मफुल केमिकल्स, स्टेरॉइड्स एंड गॉड नोज व्हाट नॉनसेंस। And you might also believe that this is going to make you gain weight, give you diabetes, make your hair fall off, melt your bones, give you kidney failure, and worst of all, mummy ko gussa dilayega. Well, I am here to tell you that every fear mentioned is completely baseless, except for the last point, because mummy ka gussa, khair chodo. First of all, a protein supplement is a natural food. Whey protein is completely derived from milk. Pea protein, completely from peas. And peanut protein, completely from peanuts. For example, when you're drinking your awesome tasting chocolate flavored peanut protein shake right after your workout, or any time of the day really, what you're really consuming is nothing but peanuts. Same goes for whey. You're consuming nothing but milk. For instance, peanut protein banta hai peanut flour se by removing the oil and all the non-protein elements in it. But hai to peanut hi. For instance, peanuts mein hote hai fats, carbs and protein, all three. Ab yahi peanut se fats and carbs ko remove karke jo leftover hota hai, that is entirely protein. And that is what your peanut protein supplement is. There are hundreds of studies that have proven that protein supplements are absolutely safe and is great for muscle building and recovery, improved performance, improved strength, and many other amazing things in the body. The most significant nutrition bodies of the world not only support but encourage the use of protein supplements, especially when protein requirement is not met with whole food sources. In fact, doctors recommend protein supplements to pregnant mothers, babies, sick people, etc. I know, mummy bolegi, ye protein supplements ki jagah doodh hi pi lo, peanuts hi kha lo, jo hame bilkul khana chahiye. But the problem is our country. Yes, we love our country, but we should not love the massive protein deficiency in our country. Almost 73% of Indians in urban, affluent areas are protein deficient. Non-urban areas ki to baat hi chhod do. एक वेजिटेरियन डाइट में दूध से या पीनट से अपना प्रोटीन रिक्वायरमेंट पूरा करने में आपको अपनी नानी याद आ जाएगी, क्योंकि आपको उसके लिए लीटर्स एंड लीटर्स ऑफ दूध एंड किलोज ऑफ पीनट्स खाने पड़ेंगे। सो मम्मी सजेशन इज ग्रेट एंड शी इज यूजुअली ऑलवेज राइट, बट इट स्टिल डज नॉट सॉल्व द प्रोटीन प्रॉब्लम, एंड एस्पेशली फॉर हर जिनको हमसे भी ज्यादा प्रोटीन की जरूरत है। फन फैक्ट, यू नीड मोर प्रोटीन विथ मोर एज, चेक दिस वीडियो टू नो मोर। बट मेरी छोड़ो, ये थाउजेंड्स ऑफ स्टडीज एंड साइंटिफिकली प्रूवन फैक्ट्स के बाद भी ICMR को प्रोटीन सप्लीमेंट से फिर भी प्रॉब्लम है, एंड इसका एक ही रीजन हो सकता है, एडल्ट्रेशन। हमारी इंडियन एजेंसीज ने जब छापे मारे तो उन्हें बहुत सारी मार्केट्स में, बहुत सारी फैक्ट्रीज में फेक प्रोटीन बनता हुआ मिला। A recent study showed that nearly 70% of the protein supplements found in India are adulterated or fake. Now that indeed is something जिससे मम्मी को और तुम्हें भी डरना चाहिए। That is why you should be very careful about buying from trusted brands and from trusted sources.
बट एट द सेम टाइम हमें ये नहीं भूलना चाहिए दैट एडल्ट्रेशन तो मिल्क एंड लेग्यूम्स में भी होता है बट दैट नेवर स्टॉप्ड अस फ्रॉम बाइंग देम सो ICMR हो या मम्मी इनके एंटी प्रोटीन सप्लीमेंट वाले गाइडलाइन से डरो बट उससे भी ज्यादा डरो प्रोटीन डेफिशिएंसी से एक ट्रस्टेड ब्रांड का प्रोटीन सप्लीमेंट लेकर अपनी और अपनी फैमिली की प्रोटीन डेफिशिएंसी सॉल्व करना इज मच मच सेफर देन नॉट टेकिंग एनी प्रोटीन एट ऑल आउट ऑफ फियर एंड रिस्किंग योर हेल्थ भाई मैं ये वाला प्रोटीन पाउडर मंगा लूं हां मंगा ले मैं बहुत सही है मैं भी यही लेता हूं ये वाला